एक समय की बात है। रोजबेल किंगडम नाम के एक चमकते हुए सुंदर राज्य में एक छोटी राजकुमारी रहती थी, जिसका नाम राजकुमारी लीला था। उसके सुनहरे घुंघराले बाल, चमकती भूरी आंखें और एक नन्हा सबसे प्यारा दोस्त था, गुलाबी रंग का छोटा चूहा पेप्पी। पेप्पी कोई साधारण चूहा नहीं था। उसकी गर्दन में एक छोटी चांदी की घंटी बंधी रहती थी, जो चलते समय मीठी सी छनछनाहट करती थी। हर सुबह राजकुमारी लीला और पेप्पी महल के बगीचे में घूमते, तितलियों के पीछे भागते और रानी के लिए गुलाब तोड़ते। एक दिन राज्य में भव्य मूनलाइट फ्लावर फेस्टिवल की तैयारी हो रही थी। पूरे महल में रंग बिरंगी लालटेनें सजाई गईं, संगीत बज रहा था और लोग खुशी से नाच रहे थे। राजकुमारी लीला इतनी खुश थी कि वो हंसते हुए गोल गोल घूम रही थी। तभी आसमान में तेज आतिशबाजी शुरू हुई। धड़ाम धड़ाम। पेप्पी डर गया। एक छोटी सी चींची की आवाज के साथ वो भीड़ में कहीं भाग गया। पेप्पी, राजकुमारी लीला ने पुकारा, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। उसकी मुस्कान गायब हो गई। उसने फूलों के गमलों के पीछे, मेजों के नीचे और फव्वारे के पास हर जगह खोजा। सैनिकों ने भी तलाश की, लेकिन पेप्पी कहीं नहीं मिला। उस रात राजकुमारी लीला अपनी खिड़की के पास उदास बैठी रही। चांदनी उसकी आंखों के आंसुओं पर चमक रही थी। मुझे बस मेरा सबसे अच्छा दोस्त वापस चाहिए, उसने धीरे से कहा। उधर महल के बगीचे की भूल भुलैया में पेप्पी एक गुलाब की झाड़ी के नीचे कांप रहा था। उसे भी राजकुमारी लीला की बहुत याद आ रही थी। तभी उसे एक परिचित आवाज सुनाई दी। छन छन। वो उसकी अपनी छोटी घंटी की आवाज थी। अगली सुबह राजकुमारी लीला को एक उपाय सूझा। वो पेप्पी का पसंदीदा स्ट्रॉबेरी केक लेकर बगीचे में गई और साथ में एक छोटी चांदी की घंटी बजाने लगी। पेप्पी, आवाज सुनकर मेरे पास आ जाओ, उसने प्यार से कहा। तभी गुलाबों के पीछे से एक छोटी सी चींची सुनाई दी। फिर दो गुलाबी कान दिखाई दिए। पेप्पी, राजकुमारी खुशी से चिल्लाई। छोटा सा चूहा दौड़कर उसकी हथेलियों में आ गया और उसकी गाल से लिपट गया। उसकी घंटी खुशी से बज रही थी। राजकुमारी लीला हंस पड़ी। मैंने तुम्हें ढूंढ लिया। उस दिन के बाद पेप्पी कभी त्योहारों में राजकुमारी लीला से दूर नहीं गया और रोजबेल राज्य में लोग सिर्फ फूलों और आतिशबाजी का ही नहीं, बल्कि एक छोटी राजकुमारी और उसकी गुलाबी चूहे की प्यारी दोस्ती का भी उत्सव मनाने लगे और वे हमेशा खुशी खुशी रहने लगे।